सो है वालों, कैसे हो आप सभी लोग। तो वालों आज मैं तुम लोगों को कुछ स्पेशल चीज के चीट कोड के बारे में बताने वाला हूँ। तो गाइस मैं तुम लोगों को बताने वाला हूँ रेन मोड, स्नो मोड, साइबर ट्रक और न्यू हाल का चीट कोड। तो वालों इन सभी के चीट कोड मैं तुम लोगों को इसी वीडियो पर बताने वाला हूँ। तो वालों वीडियो पूरा देखना, ठीक है, नहीं तो एक दो चीट कोड इधर उधर मिस भी हो सकता है। और वालों मैं इस वीडियो पर एम रखता हूँ 100 लाइक्स और 20 सब्सक्राइबर्स। तो वालों ये अगर तुम लोग कंप्लीट कर देते हो तो वालों नेक्स्ट वीडियो पर मैं तुम लोगों को एक न्यू सिटी का लिंक दे दूंगा। तो वालों चलो बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.